दोस्तों आज मैं आपके लिए ले आया हूँ ये रेट्रो कीबोर्ड। मतलब कि वो पुराने टाइपराइटर होते थे ना, ये उसी की फील आपको देने वाला है। तो बिना देरी के इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि ये कैसा दिखता है। दोस्तों कीबोर्ड कुछ इस तरीके का दिखता है जो भाई काफी बढ़िया फील देता है। जैसे पुराने टाइपराइटर होते थे उनकी जो कीज होती थी वो गोल गोल होती थी, इसकी कीज भी वैसे ही है, जिससे इसको भाई चलाने में काफी सेटिस्फाइंग फील होता है। वैसे इसमें आपको जो आरजीबी मिलती है वो 15 मोड्स मिलते हैं, जिसको आप फंक्शन की और पेज डाउन की से चेंज कर सकते हैं। तो टेस्ट कर लेते हैं इसकी आरजीबी भी कैसी है। दोस्तों ये कीबोर्ड तो मुझे काफी पसंद आया और इसकी आरजीबी काफी ब्राइट है, जो मुझे काफी औसम लगी। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये कीबोर्ड, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।